दोस्तों सोच रहे हो कि आपकी आज ऐसा क्या स्पेशल होने वाला है। तो दिवाली का मौसम है, मौसम इज़ मौसम। और आज मैंने सोचा कि क्यों ना कुछ शॉपिंग की जाए और वन प्लस के शोरूम पे जाया जाए। मोबाइल लेना था मुझे, तो आपको आज हम ले चलते हैं वन प्लस के शोरूम पे और कुछ करते हैं ख़रीदारी वहाँ पे। तो चलोगे आप हमारे साथ? चलते हैं। 70 Pro। प्लस 7 प्लस के शोरूम का आ चुके हैं और मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ 7 प्रो में और 7 प्रो के अंदर लेने हैं। तो वैसे थोड़ा सा पूछ कर वही बताएंगे आइडिया ले सकते हैं। 7 प्रो में और 7 प्रो में डिफरेंस अगर मैं बात करता हूँ, क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 855 है, 855 प्लस यूज हुआ है, 15% फास्टर है एज कम्पेयर टू 855 प्लस। इसके अंदर जो इन्हांसमेंट दिया गया है वॉच चार्ज 30 का, जो फोन को 23% मोर फास्टर चार्ज करता है एज कम्पेयर टू 7। मीन्स 30 मिनट में 70% का बैटरी बैकअप। उसके अलावा जो और इन्हांसमेंट है इसके अंदर कैमरे में और इन्हांसमेंट की गई है। सॉफ्टवेयर आउट ऑफ द बॉक्स एंड्रॉइड 10 पर है, जेस्चर सपोर्ट है, गॉड एचपी का रेजोल्यूशन के साथ आ जाता है, फिर पॉपअप कैमरे के साथ आ जाता है, 50% फास्टर है एज कम्पेयर टू प्रीवियस। और 7 प्रो के अंदर ऐसे क्या है? 7 प्रो के अंदर प्लस पॉइंट आ जाता है कि पहला फोन है जो 90 हर्ट्ज रिफ्रेशिंग रेट डिस्प्ले के साथ आ जाता है, लॉसलेस डिस्प्ले के साथ आ जाता है, पॉपअप कैमरे के साथ है, कर्व ग्लास है, रिफ्रेशिंग रेट सबसे हाई है इसका, प्लस पॉइंट आ जाता है। सारी चीज़ें हैं। डुअल स्टीरियो स्पीकर के साथ है, HDR10 सपोर्ट है, 90 हर्ट्ज रिफ्रेशिंग रेट पे आ जाता है। सारी चीज़ें इन्हांसमेंट है। और अकॉर्डिंग टू प्राइस सेगमेंट वेल फॉर मनी और द बेस्ट स्मार्टफोन मनी कैन बाय। जैसे कि देख रहे हैं लुक का दीवाना हो गया। तो आपसे क्या बेस्ट रीति 7 प्रो 7 प्रो नहीं तो सबसे बेस्ट 7 प्रो बिकॉज न्यू डिवाइस आउट ऑफ द बॉक्स 10 पर है, पॉपअप कैमरा 50% फास्टर है, प्रोसेसर इन्हांस है, प्लस चार्जिंग भी इन्हांस है। बेस्ट सबसे मैंने सुना 11 अभी लॉन्च 11 अक्टूबर को आया, लॉन्च ही होता है। लॉन्च 10 को एक्चुअली अनाउंस हुआ था अवेलेबिलिटी करने जा रहे हैं। बहुत दुख होता है पैसा एक से ज़्यादा। Unboxing.
सोचा कि आज को ना रुक किया जाए और आपको दिखाया जाए कि कैसे तो दिखाते आपको नज़ारा दिल्ली की दिवाली का सीपी। कहाँ पे? मिनी कैमरा जो अंदर क्राउड में नहीं देख पा रहे वो बाहर आके यहाँ से देख सकते हैं क्लियर। वैसे बाहर ही ज़्यादा अच्छा क्लियर दिख रहा है, अंदर तो बहुत क्राउड है।